नमस्कार। डाइट थेरेपी बाय डाइटिशियन मनीषा पटेल। इस चैनल में आप सभी का स्वागत। बच्चों की खांसी को कैसे ठीक करें? बच्चों में खांसी का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होता है। खांसी क्यों होती है? एक तो वायरल इन्फेक्शन के कारण, कभी एलर्जी होती है या अस्थमा जैसा प्रॉब्लम होने के बाद, या निमोनिया, ब्रोंकाइटिस जैसे प्रॉब्लम होने के बाद खांसी हो जाती है। खांसी जिस वजह से होती है वो वजह ट्रीट करना बहुत ज़रूरी होता है, इसीलिए डॉक्टर की टाइम पे सलाह लेना ज़रूरी होता है। इसका रूट कॉज ढूंढ के उसको सॉल्व करना ज़रूरी होता है। खांसी रेस्पिरेटरी ट्रैक में कुछ अटक जाने की वजह से हो जाती है, या कभी कभी बलगम जो अटक जाता है उसके कारण भी खांसी होती है। हम इसके ऊपर उपचार करते हैं तब वॉमिटिंग या पॉटी से ये बाहर निकलती है। खांसी के साथ बुखार होता है तो डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करिए, और या तो ब्रीदिंग का प्रॉब्लम बच्चे में हो रहा है तो डॉक्टर को टाइम पे कंसल्ट करना ज़रूरी होता है। जो होम रेमेडीज़ होती है उसके बारे में आज बात करेंगे। जब खांसी होती है तब ल्यूक वार्म लिक्विड ज़्यादा देने होते हैं, जैसे कि कंची का प्रिपरेशन है, सब्जी का सूप है। यदि आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड करते होंगे तो ब्रेस्ट फीड चालू रखना है, उसको बंद नहीं करना है। बच्चे को 2-3 बार आप स्टीम दे सकते हो, या 2-3 बार आप उसको अजवाइन तवे पे सेक के गरम करके उसकी पोटली बांध के उसको सेकना, या देसी घी जो होता है वो गले में सिर्फ अप्लाई करना, लगाना, उसके कारण भी खांसी कम होने में मदद होती है, क्योंकि यहाँ के जो मसल्स होते हैं उसमें दर्द होता है, वो दर्द कम करने में देसी घी मदद करेगा। या सरसों का जो तेल होता है उसमें अजवाइन और लहसुन मिला के उससे मसाज कर सकते हैं। इसके बाद ठंडी हवा में बच्चे को नहीं लेके जाना है, और बाद में उसको गुनगुने या गर्म पानी से नहलाना है। बच्चा 6 महीने से ऊपर की एज का होगा तो उसे तुलसी, अदरक, शहद मिला के उसका जूस बना के या उसका सिरप बना के 1/2 टीस्पून यानी कि 2 ml तक या 3 ml तक आप उसको पिला सकते हैं। जब हम बच्चे को सुलाते हैं तो उसके सर की साइड ऊपर की तरफ लेनी जरूरी होती है। हेड एलिवेट करना है थोड़ा, हवा में नमी लेकर आना है। बच्चे को सुबह की धूप में आप लेके जा सकते हो। हल्दी वाला दूध आप दे सकते हो बच्चे को, सोने के टाइम पे ज़्यादा करके ये दिया तो बेटर रहेगा। या 6 महीने के ऊपर के आयु वाले बच्चों में शहद दे सकते हो, क्योंकि शहद से खांसी कम होने में मदद होती है। शहद में एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल जो क्वालिटी होती है उसके कारण खांसी कम करने में मदद होती है। वैसे ही खाने में उनको दाल, चावल ये पतला बना के देना है, सेमी सॉलिड कंसिस्टेंसी में। या बाजरा के आटे का कंजी बना के, या रागी या नाचनी के आटे का कंजी बना के आप उनको दे सकते हैं, या सब्जियों का सूप देना जरूरी होता है। भिंडी का भी सूप बनाया जाता है, वो भी आप बच्चे को दे सकते हैं। ध्यान रखें फ्रूट जूस ना दें, क्योंकि बहुत सारे फ्रूट्स ऐसे होते हैं कि जिसके कारण कफ प्रोड्यूस होता है। इसलिए जब बहुत ज़्यादा कफ होता है या बच्चे में खांसी आती है तो उस टाइम पे फ्रूट जूस या फ्रूट का सेवन कम करना है। बार बार बच्चे का हाथ धोना है, क्योंकि हमेशा बच्चे मुंह में उंगलियां डालते रहते हैं, तो उनकी हाइजीन मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। और उनको इम्यूनिटी बूस्ट फूड देना है। यदि माता स्तनपान कर रही है तो माता ने भी अपने खाने में इम्यूनिटी बूस्ट फूड का सेवन करना जरूरी होता है। इस तरीके से आप बच्चे के रहन सहन में और खान पान में बदल लाके उसको ठीक रख सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट करिए और शेयर ज़रूर करना। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। धन्यवाद।